हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यू आईपीओ इन्फो ब्लॉग पर। जैसा कि हम इस ब्लॉग पर डिस्कस करते हैं ओपन आईपीओ की ग्रे मार्केट प्रीमियम को। तो आज हमारा जो आईपीओ ओपन हो गया है इंडो फार्म इक्विपमेंट, जिसका अभी ग्रे मार्केट प्रीमियम 37.21 है। आप लोग इस पे अप्लाई कर सकते हैं। ये एसएमई कैटेगरी का है नहीं। ये अप्रोक्स 15,000 इसका लॉट 15,000 में मिल जाएगा, 1 लॉट। और आपको जितना लॉट लेना है आप उस हिसाब से अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी इसका प्रीमियम जो है 37% चल रहा है। आज डेट 31 दिसंबर है। आगे इसका बढ़ भी जाएगा या फिर कम भी हो सकता है, जैसा भी मार्केट में होगा आपको अपडेट हो जाएगा इस ब्लॉग पर। थैंक यू।